एक कुत्ता और उसका छोटा पिल्ला दिन भर खेत की रखवाली करते थे। खेत में किसान ने तरबूज लगाए थे, जिन्हें वे रोज पानी देते और ध्यान रखते थे। लेकिन एक दिन एक शरारती सियार खेत में घुस आया और अपने नुकीले दांतों से तरबूज तोड़कर खाने लगा। कुत्ता यह देखकर सियार के पास पहुंचा, लेकिन सियार ने उस पर हमला कर दिया और कुत्ते को घायल कर दिया। यह सब पिल्ले ने देखा और डरकर जोर जोर से भौंकने लगा। तभी किसान दौड़कर आया और डंडे से सियार को भगाकर कुत्ते को बचा लिया। क्या तुमने अभी तक इस बहादुर पिल्ले के लिए एक लाइक नहीं किया?